అంటే అమలాపురం అంటే ఆహాపురం అంటే ఇచ్చాపురం నీళ్ళ కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్రాజనం. అయ్యో మురగన అచ్చి అయ్యో వెంకటేశ్వర అచ్చి అయ్యో రామ ఇలాడాల రే అచ్చి బుర్ర यार आप बात आ गई ने तो फिल्टर पाड़ देंगे और कोई बैम होने लड़के तो बता दिए तेरे बैम ने भी काट देंगे यार. फिर से एक और बात चल पोंसड़ी के भाई एक बात बोलनी थी. क्या हुआ भाई मैंने सुना जाट बड़े अग्रेसिव होते हैं. अरे ना भाई ना होते. अरे ना भाई मैंने सुनी है. अरे गलत सुन ली तो नहीं सुननी. अरे नहीं भाई होते हैं मैंने सुनी है. अरे बोल दिया नहीं होते तेरे से. अरे भाई होते हैं. अरे बोल दिया ना नहीं होते. होते हैं यार. अरे नहीं होते चोरी तो के मारे ना. क्यों बालक क्यों मारते हो भाई? अरे बोला ना मैंने अग्रेसिव होते हैं नहीं होते जाट अग्रेसिव. नाक में खून बढ़ गया. ना की फोटो तो चावल नमक में डाला है. मैं खा नहीं रहा हूँ. मम्मी कहाँ हो तुम? अच्छा आ रहा हूँ. अबे रहकल कभी नाक साफ कर लिया कर. तो पर्दे क्यों लगा रखे हैं? नाक पोछने के लिए ना. पता मैं गोवा जा रही थी पर गोवा में क्या करूँ इतनी ज़्यादा गर्मी है ना. हाँ, तो गोवा इसलिए में मैं तो गई बहुत नहीं. गर्मी है. हाँ इसलिए मैं गई नहीं. अच्छी छींक आती ही नहीं है. पता नहीं आज कैसे आ गई. पता नहीं क्यों आ गई छींक मुझे. ओ यार पायल मैं ट्यूशन जा रहा हूँ ठीक है. तूने उसका ध्यान रखो. चीख देना मुझे बता दियो एक बार. मैं ट्यूशन जा रही हूँ. ये छींक ले तो बता देना ठीक है. हाँ जा जा जा. छींक ले भाई. देख देख वो आ गया. क्या लगता है चीखेगा? हाँ. अरे नहीं पागल नहीं चीखेगा. छींकेगा. नहीं चीखेगा. अरे देख अभी नहीं. मैंने कहा था नहीं चीखेगा. जो खास खास आशीर्वाद दे माँ. मैं इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ. हर कोशिश में हो झुक झुक जियो मेरे बच्चे. मम्मी मम्मी देखो वो आ गया फिर से. क्या लगता है चीखेगा? नहीं तू जा जल्दी. भाई मैं डॉक्टर बन गई. अबे क्या तू डॉक्टर बन गई? अबे यार उसको तो कब से छींक आ रही है. उसको इलाज कर देना कुछ. घबराने की कोई बात नहीं. मेरे पास है ये गोली. अरे ये गोली खिलाने से क्या होगा? ये गोली खिला दो और ध्यान रहे उसके नाक पे नहीं लगना चाहिए. ठीक है. भाई भाई तेरे को पता है हमारी बहन डॉक्टर बन चुकी है. ये ले चल उसने गोली दी है फिर ठीक हो जाएगा. हो गया आंटी? हो गया. ओए बड़े दी दवाई तेरी. थैंक यू बहन.
अबे ये मच्छर बैठा रहो। अबे इसकी तुम दोनों मरो, मैं तो